Welcome students, I am Aarti Singh and today we are going to read sweet and relaxing poem Rain on the Roof by Coates Kinney. तो Rain on the Roof मतलब बारिश छत पे। तो सोचो, आप लोग सोचो, जब बारिश होती है और हल्की बूंदें छत पर पड़ती है तो आप क्या फील करते हो? क्या आपके मन में भी धीरे धीरे खुश हो जाता है, मेमोरीज याद आती है, या आप बस उस पैटर साउंड को सुनते हैं जो टप टप बारिश की आवाज़ें आती है? इस पोएम में पोएट हमें बताते कि रेन की पैटर को सुनते हुए उसके मन में क्या थॉट्स और मेमोरीज आते हैं। चलो लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं। When the sky is covered with dark clouds and starts raining, have you ever listened to the patter sound on the roof? तो जब स्काई पूरा डार्क क्लाउड्स एंड से भरा होता है एंड तो फिर क्या होता है? इट स्टार्ट्स रेनिंग। तो आप लोगों ने सुना है उस पैटर टप टप की आवाज़ को जो बारिश के समय आती है? What thoughts flash through your mind as you heard this melody of nature? तो आपके माइंड में क्या आता है इस मेलोडी आवाज़ को सुन के? Read the poem to find out what the poet dreamed of while listening to the rain. So let's start. When the humid shadows hover over all the starry spheres, जब आकाश में भीगी हुई ह्यूमिड मतलब थोड़ी गीला, शेडोज यानी गहरी बादल की परतें फैल जाती है और स्टार्स छिप जाते हैं। मस्त स्टेरी स्फीयर्स मतलब स्टार्स और स्काई का पोइटिक वे है। ओके। एंड द मेलॉन्कॉली डार्कनेस जेंटली वीव्स इन द रेनी टीयर्स। तो मेलॉन्कॉली मतलब उदासी, थोड़ा सैडनेस। अंधेरा भी थोड़ा सैडनेस महसूस करता है। धीरे धीरे बारिश की बूंदें गिर रही है तो रोना। यहाँ पोएट मेटाफोरिकली कह रहे हैं कि बारिश गिर रही है। What a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed. तो पोएट कहते कि क्या सुख है छोटे घर, कॉटेज मतलब छोटे घर और ब्लिस मतलब खुशी से। तो छोटे घर के बेड पर सिर रखकर सोने में क्या मज़ा है, जो आनंद है वो बहुत ब्लिस फील कर रहे हैं। एंड लाई लिसनिंग टू द पैटर ऑफ सॉफ्ट रेन ओवरहेड। और ऊपर छत पर पड़ती हल्की बारिश की बूंदें सुनते हुए सोना, मतलब छत पे बारिश हो रहा है और नीचे सोए हुए हैं, मतलब नीचे नहीं, पोएट अपने कमरे में सोए हैं और बारिश के पैटर आवाज़ को सुन रहे हैं। तो यहाँ पोएम बहुत ही रिलेटेबल है। हम सब ने कभी ना कभी छत पर बारिश की साउंड सुनी होंगी। एवरी टिंकल ऑन द shingles हैज़ एन इको इन द हार्ट। टिंकल मतलब छोटी छोटी आवाज़ें, मतलब बारिश के टाइम पे छन छन कुछ आवाज़ें आते हैं। सिंगल्स मतलब रूफ टाइल्स। इको इन द हार्ट दिल में गूंजेगा, मतलब छत की शिंगल्स मतलब छत की स्मॉल टाइल्स पर हर बूंद की आवाज़ हमारे दिल में इको क्रिएट करती है। क्या क्रिएट करते हैं? इको, दिल में गूंज जाती है। And a thousand streamy fancies into busy being heart start. बारिश सुनते ही पोएट के मन में हज़ारों सपने और इमेजिनेशन शुरू हो जाते हैं। ड्रीमी फैंसीज मतलब इमेजिनेशंस और बिजी बीइंग मतलब मन में चलना। वो बेड पे तो लेटे हुए लेकिन वो एक्टिव है और एकदम रिलैक्स फील कर रहे हैं, उनके माइंड में इमेजिनेशन चल रहा है। एंड थाउजेंड्स recollections weave their air threads into woof. तो पोएट की यादें मेमोरीज हवा की तरह थ्रेड्स बनकर उसकी इमेजिनेशन में जुड़ती हैं। वीव मतलब जोड़ना, वूफ मतलब क्या होता है? फैब्रिक्स में जो थ्रेड्स का पार्ट होता है ना, उसको मेटाफोरिकली मीनिंग थॉट्स जॉइनिंग। यहाँ पे मेटाफोरिकली मीनिंग्स यूज़ कर रहे हैं पोएट। वूफ का मतलब तो होता है फैब्रिक में थ्रेड्स का पार्ट, लेकिन यहाँ पे मेटाफोरिकली मीनिंग क्या है? थॉट या फिर जॉइनिंग। तो पोएट की यादें मतलब मेमोरीज हवा की तरह थ्रेड्स बनकर उसकी इमेजिनेशन में जुड़ती है। एज आई लिसन टू द पैटर ऑफ द रेन अपॉन द रूफ। पोएट फिर याद करता है कि छत पे बारिश की बूंदें सुनना कितना सुखद है, कितना अच्छा फील कराता है। नाउ इन मेमोरी कम्स माई मदर शी यूज्ड इन ईयर्स अगोन। तो पोएट की माँ याद आती है जब वो बच्चे थे और उसकी माँ उनकी केयर करती थी। ईयर्स अगोन मतलब पुराने समय में। टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीमर्स।
ere she left them till the dawn. तो डार्लिंग ड्रीमर्स मतलब प्यारे सपने देखने वाले बच्चे. ईरी मतलब बिफोर. ईरी मतलब बिफोर. माँ बच्चे को प्यार से देखती थी और तब तक छोड़ती नहीं थी जब तक सुबह ना हो जाए. ओह, I feel her fond look on me as I listen to this refrain. तो refrain मतलब होता है repeated melody sound. Here rain. rain को क्या बोल रहे हैं? refrain. और fond look मतलब प्यार भरी नज़र से. list to सुनना मतलब पोएट महसूस कर रहे हैं कि मतलब पोएट कैसा महसूस करता है कि माँ उसकी तरफ प्यार भरी नज़रों से उसे देख रही है. which is played upon the shingles by the patter of the rain. तो छत के सिंगल्स पर बारिश की बूंदें जैसे म्यूज़िक प्ले कर रही हो. सिंगल्स मतलब रूफ टाइल्स, पहले भी बताया था. तो पोएम में अब रेन, मेमोरी और मदर लव तीनों ब्लेंड हो चुका है. तो पोएट ने बताया कि रेन की हल्की आवाज़ कैसे हमारी मेमोरीज और इमेजिनेशंस को जागृत करती है. बारिश हमें चाइल्डहुड, माँ की केयर और सुखद अनुभव याद दिला रहा है. मॉरल क्या है इस चैप्टर का? छोटे सुख मतलब कुछ छोटे छोटे हैप्पीनेस और नेचर की चीज़ों को महसूस करना सीखो. वो हमारे दिल को काम और जॉयफुल बनाती है, ना कि रील्स. सो एक छोटा सा चैप्टर का समरी दे देते हैं, आप लोग रिवाइज भी कर लोगे जो मैंने आपको पढ़ाया. तो पोएट क्या डिस्क्राइब कर रहे हैं? तो पोएट डिस्क्राइब करते हैं कि जब बारिश की हल्की हल्की बूंदें छत पर पड़ती है तो हमारे दिल में क्या करता है? इकोज और मेमोरीज क्रिएट करता है. पोएट कहते हैं कि बारिश के पैटर सुनते हुए उसके मन में ड्रीमी थॉट्स एंड चाइल्डहुड मेमोरी स्टार्ट हो जाती है. हर बूंद जैसे उसकी इमेजिनेशंस में थ्रेड्स बुन रही है. पोएट पर्टिकुलरली अपनी माँ को याद करते हैं. जब वो बच्चे थे उनकी माँ प्यार से उनकी केयर करती थी. रेन की सूदिंग साउंड उन्हें माँ के प्यार और चाइल्डहुड कंफर्ट की याद दिलाती है. इस पोएम में पोएट हमें ये दिखाते हैं कि नेचर की छोटी छोटी चीज़ें भी हमारे दिल और इमेजिनेशंस को काम एंड हैप्पी बनाती है. रेन सिर्फ बारिश नहीं है, ये हमारी मेमोरीज, पीस और प्यार की फीलिंग्स दिलाती है. सो appreciate small moments, nature's beauty and childhood memories. They make life peaceful and happy. So, if you love the sound of rain and sweet childhood memories, don't forget to like, comment and share this video. Tell me in comments what's your favorite rainy memory.